हेलो गाइस, तो गाड़ी है टाटा पंच पेट्रोल और इसमें जब सेल्फ मार रहे हैं तो ये इंजन लॉक लिखा हुआ आ रहा है और ना ही गाड़ी स्टार्ट हो रही है और ना ही सेल्फ ले रही है। और जैसे ही हम सेल्फ मार रहे हैं तो ये गाड़ी में इंजन लॉक लिखा हुआ आ रहा है। तो गाइस चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है गाड़ी के अंदर। तो गाइस देख सकते हो लेफ़्ट साइड से इसका जो ग्लो बॉक्स होता है उसके पीछे चूहों ने काफ़ी काट पीट कर रखी है, पर कोई वायरिंग यहाँ से नहीं कटी हुई है। तो चेक करते हैं कहीं और से तो कोई वायरिंग नहीं कटी हुई है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। तो गाइस जो इसकी पीछे डिग्गी है और डिग्गी के नीचे की जो वायरिंग है वो चूहों ने काट रखी है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। तो देख सकते हो गाइस चूहों ने भी कहाँ कहाँ से वायरिंग काट देते हैं और बाद में इतनी परेशानी होती है। तो वायरिंग को कर दी है रिपेयर अच्छे तरीके से। अब देखते हैं सेल्फ मार करके क्या रिजल्ट आता है गाइस। तो गाइस वायरिंग की ही प्रॉब्लम थी तो चूहों ने काट दी थी जिसकी वजह से इंजन लॉक लिखा हुआ आ रहा था। गाड़ी हो गई हमारी एकदम ओके, पहले सेल्फ में स्टार्ट हो रही है और इंजन लॉक भी अब नहीं आ रहा लिखा हुआ। तो गाइस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।